अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे। तो इस वीडियो में हम आपको इस स्ट्रीट लाइट को लेकर आए हैं जो कि ये जला हुआ है और ये 200 वाट का है, ये देख सकते हैं। तो ये स्ट्रीट लाइट के लिए हम इसे यूज़ कर सकते हैं, लेकिन ये ख़राब हो चुका है। ये 200 वाट है, तो चलिए हम इसको खोल देते हैं जल्दी से और इसमें सारे एलईडी को हम ठीक करते हैं, इसको न्यू बना लेते हैं। तो चलिए हमारे साथ इस वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले आप सबसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन प्रेस करें ताकि मज़ीद आने वाली वीडियो आप तक पहुँच जाए। चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर लॉक लगा हुआ है सारे साइडों पर, तो इसको हम जल्दी से खोल देते हैं। तो इसको हम उल्टा करेंगे और इसको हम जल्दी से खोल लेंगे। तो सारे लोगों को हमने खोल दिया है और इसको सीधा करेंगे। तो इसको हम जल्दी से इस तरीके से खोल लेंगे। ये इसका शीशा है, मिरर है, तो इसको हम एक साइड पर रखेंगे ताकि ये स्क्रैच ना हो जाए। और यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं इसके ये सारे एलईडी चिप ये ख़राब हो चुका है। इसको हमने जॉइन कर दिया था, फिर भी ये ख़राब हो चुका है। तो चलिए हम सबसे पहले इसको जल्दी से खोल लेते हैं। तो हमने इसको इस तरीके से खोल दिया है। यहाँ पर प्लस माइनस है, तो हम इसको जल्दी से इसको हटाते हैं इस तरीके से। तो ये देख सकते हैं इसमें ये सारे एलईडी ख़राब हो चुका है चिप, और इसके बाद ये भी ख़राब हो चुका है, देख सकते हैं। तो चलिए हमने और चिप लेकर आए हैं। तो हमने कुछ इस तरीके से चिप को लेकर आए, तो इसको हम यहाँ पर इसके ऊपर लगाएंगे। तो चलिए सबसे पहले हम इसको डिसाइड कर लेते हैं कि इस सारे चिपों को कैसे लगाएं। तो इस दोनों को यहाँ पर लगाएंगे और इस दोनों को हम यहाँ पर लगाएंगे, और साथ में सेंटर पर हम ये वाला बड़ा लगाएंगे। इस तरीके से हम इसको लगाएंगे और सुपर ग्लू की मदद से इसको मजबूत कर लेंगे। तो जल्दी से हम इस काम को कर लेते हैं। हमने इसको इस तरीके से सुपर ग्लू की मदद से अच्छी तरह मजबूत कर दिया है। अभी हम इसका ये वाला साइड इस पर इस तरीके से लगाएंगे। तो ये कुछ इस तरीके से हमें अच्छा लाइटिंग देगा, रोशनी देगा। और ये जो खाली है तो इसको इग्नोर करें। चलिए अभी हम इसका कनेक्शन जल्दी से कर लेते हैं। बिल्कुल इजीली कनेक्शन है। तो हम अच्छा वायर लेंगे अच्छी गेज का, और यहाँ पर हम आपको दिखाते हैं। यहाँ पर इस दोनों का पॉजिटिव को हम ज्वाइन करेंगे और नेगेटिव के नेगेटिव के साथ, इस तरीके से इस दोनों के नेगेटिव के साथ, पॉजिटिव को पॉजिटिव के साथ। जल्दी से हम इसका कनेक्शन कर लेते हैं और यहाँ पर इसके साथ पॉजिटिव और नेगेटिव कनेक्शन कर लेते हैं। और यहाँ पर जो हमारे पास ये दोनों वायर है, तो ये आउटपुट यहाँ पर सर्किट है। तो हम यहाँ पर इस तरीके से हम एक साइड पर कनेक्शन करेंगे। चलिए हम जल्दी से इसका कनेक्शन कर लेते हैं, फिर आपको दिखाते हैं। तो हमने यहाँ पर कनेक्शन कर दिया है। यहाँ पर इस दोनों चिप का पॉजिटिव नेगेटिव हमने आपस में ज्वाइन कर दिया है। इसी तरीके से इस दोनों चिपों को पॉजिटिव नेगेटिव के हिसाब से इसको अच्छी तरह सोल्डरिंग कर दिया है। और इसके बाद हमने यहाँ पर जो सर्किट है इससे आउटपुट यहाँ पर दे दिया है पॉजिटिव नेगेटिव से। और यहाँ पर दोनों वायर को हमने यहाँ पर भी कनेक्ट कर दिया है, साथ में यहाँ से लेकर यहाँ पर भी कनेक्ट कर दिया है ताकि सप्लाई सारे लाइटों पर जाए। तो हमने इसको पैरेलल में कनेक्शन कर दिया है। तो चलिए हम जल्दी से इसको वापस फिक्स कर लेते हैं और आपको फिर इसका जो लाइटिंग है, डेकोरेशन लाइट, तो आपको हम दिखाते हैं। तो चलिए इसको ऑन करके आपको अभी दिखाते हैं। तो गाइस अभी ये देख सकते हैं ये ऑन हो चुका है और कितनी रोशनी हमें देता है। तो इसी तरीके से आप भी अपने घर में ये लाइट, स्ट्रीट लाइट को अच्छी तरीके से बना सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगेगा। तो इस वीडियो को लाइक जरूर करें और साथ में हमारे इस चैनल को भी साथ में सब्सक्राइब करें। तो चलते हैं नेक्स्ट वीडियो के लिए, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।